और तुम दोनों को कितनी रोटी चाहिए? हाँ मम्मी, मुझे 2 रोटी चाहिए। पहले तो इतनी सारी रोटी ले ली तूने, और कितनी चाहिए तुझे? हाँ मम्मी, मुझे 1 रोटी चाहिए। हाँ बेटा, तेरे लिए तो है रोटी, मैं लेके आ रही हूँ। मेरे लिए रोटी? तूने क्या समझा, हर सौतेली माँ एक जैसी होती है? मेरे लिए तो दोनों बच्चे एक समान हैं। कब दूर बहार चमन से